अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज की वीडियो इस मसाजर पर है, मसाज करने वाले पर। ये मेरे पास ठीक होने के लिए आया है। अब इसमें पता नहीं क्या फॉल्ट है, देखना पड़ेगा। पहले इसको 220 देख के हम चेक कर लेते हैं कि ये ऑन होता है कि नहीं। ये मैं इसको 220 दे रहा हूँ। ये देखे बल्ब सीरियस, आपको लाइट ऑन होकर जगह नजर आ जाएगी। इसको मैंने 220 दिया है, ठीक होने के लिए आ जाए। और साथ साथ मैं आपको ये देखे ऑन करके देख रहा हूँ, ये नहीं वर्क कर रहा। अब हम इसको खोल के देखते हैं क्या फॉल्ट निकलता है, आपके सामने ही आ जाएगा। और साथ साथ वीडियो बनाते हुए मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ, मेरी जितनी भी वीडियो आती हैं उनको लाइक किया करें, शेयर किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लीजिएगा। आपको जैसे ही मेरी नई वीडियो आएगी वो आपको मिल जाएगी। तो अभी इसको खोलते हैं, आपको सारा तरीकाकार मैं बता दूंगा चेक करने का। इसको देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट निकलता है। जो भी निकलेगा आपके सामने ही है। इसको हम साइड पे कर लेते हैं। ये किट लगी हुई है। करना क्या है, आपने सबसे पहले आपने इसको खोल लेना है। सारा तरीकाकार मैं आपको बताऊंगा। ये हमने खोल लिया, उसके बाद आपने ये किट खोल लेनी है। ये किट बेसिकली किट ये इसलिए बनाई गई है कि ये डिमर जो लगा होता है, इसको क्या कहते हैं, आम डिमर कंट्रोल करने के लिए वॉल्यूम लगा होता है, उसके लिए ये किट है। इसमें लगा हुआ है DTA 136। ये कंट्रोल करता है 220 करंट को। अब क्या करना है आपने दोस्तों, सबसे पहले आपने करना है, ये देखें, इसको किट को उल्टा करके आपने सबसे पहले चेक करना है कि ये वायर को, इसकी वायर को चेक करना है। तरीकाकार मैं आपको बता देता हूँ। आपने इसको 220 लगा लेना है। ये 220 मैंने दे दिया। उसके बाद आपके पास मल्टीमीटर होना चाहिए। ये देखें मल्टीमीटर आपको नजर आ रहा है, मैं देख लूं एक दफा तो आपको प्रॉपर नजर आ रहा है कि नहीं। ये देखें मल्टीमीटर आपको नजर आ रहा है। इसको आपने 500 पर सेट कर लेना, 500 AC वोल्ट पर। ठीक है, सेट करने के बाद इसकी आपको ये किट नजर आ रही होगी। ठीक है, किट में सबसे पहले आपने ये देखें, मैं सबसे पहले इसकी जहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मैंने इसको 220 दिया हुआ है। वो देखें, एक मिनट, आपको भी नजर आ जाएगा। सॉरी, मीटर उल्टा हो गया। ये देखें 219 220 वोल्ट मैंने इसको दिए हुए हैं। अब मैं यही तार, ये देखें इसकी दो तार ये हैं, यहाँ पे लगा के देखता हूँ। एक मिनट, यह वायर इसकी चेक करनी है आपने। यहाँ तो लगा रहा हूँ। तो एक मिनट, ये जरा मैं साइड पे कर लूँ, शॉर्ट ना पड़ जाए। वो देखें, आपको नजर आ रहा है, ये मैं उतार रहा हूँ। ठीक है, एक यहाँ पे लगाई मैंने मेन पे, एक यहाँ पे लगाई। 220 वोल्ट इसमें आ रहे हैं। इसका मतलब कि ये वायर ठीक है, इसकी वायर में नहीं प्रॉब्लम। अब आपने क्या करना है, इसको सीधा कर लेना और इसमें देखना है करंट पास करने के लिए ये फ्यूज लगा हुआ है। ये नजर आ रहा है आपको, ये फ्यूज लगा हुआ है। ये आपने
चेक कर लेना। वो कैसे चेक करना है फ्यूज, आपने ऐसे ही चेक करना है। आपने फ्यूज हमारा लगा हुआ है ये रेड वाली तार पे, देख रहे हैं आप। ये पहले भी किसी ने टांकी जोड़ लगाया हुआ है तार का, किसी ने पहले भी रिपेयर किया हुआ है, लेकिन वो तार जली होगी तो उन्होंने जोड़ लगा के ऐसे कर दिया हुआ है। ये आपको नजर आ रहा है, देख रहे हैं। ये आपने क्या करना है, ये रेड वाली को फ्यूज लगा हुआ है। आपने क्या करना है, ये ब्लैक जो प्राड है आपकी मल्टीमीटर की, वो आपने, इसमें करंट है, मैं इसलिए एहतियात से काम कर रहा हूँ। ये ब्लैक रेड ब्लू वाली जगह पे लगा लेनी है ब्लैक प्राड की तार, और यहाँ पे ये देखे फ्यूज का लगा हुआ कनेक्शन, और आगे पास होके इधर लगा हुआ है। ये देखें, इधर करंट आ रहा है, इधर नहीं आ रहा। इसका मतलब फ्यूज हमारा खराब हो सकता है। फ्यूज चेक करने का तरीकाकार भी आपको मैं बता देता हूँ। ये आपने क्या करना है, इसको सीधा कर लेना। पहले इसका करंट उतार लेना, ये करंट प्लग में से उतार लेना। अब इसको कनेक्टिविटी पे कर लेना, ठीक है। अब इसका फ्यूज चेक कर लेते हैं, इसके दोनों साइडों पे लगाना है। ये देखिए फ्यूज तो बिल्कुल शो कर रहा है, कनेक्ट हो रहा है। अब क्या फॉल्ट हो सकता है, देखते हैं। इसकी जो तारें ये लगी हुई हैं ब्रीक ब्रीक सी, ये आपको नजर आ रही हैं। दो तारें जो इसके अंदर घुसी हैं वो सही लगी हुई हैं। ये देखें, आपको मैं पास ला के दिखा देता हूँ। ये देखें, ये टांका उतरा हुआ है और हल्का सा टांका लगा हुआ है, और ये देखें फ्यूज ये इसका ऊपर नीचे हो रहा है। ये देख रहे हैं, ये आपको नजर आ रहा होगा, फ्यूज नीचे ऊपर हो रहा है। अब हम इसको शोल्ड करके देखते हैं हमारा मसला हल होता है कि नहीं होता। ये निकल आया, ये देखें, मैंने हल्का सा इसको जोर लगाया, ये बाहर निकल आया। अब हम इसको, इसमें BT 136 लगा होता है, ये भी अक्सर किसी टाइम होता है खराब, ऐसे ज्यादा नहीं होता। इसमें ज्यादा प्रॉब्लम इसकी आती है वॉल्यूम की, बहुत कम होता है। जब मोटर के कार्बन होते हैं, इसके अंदर कार्बन भी होते हैं, वो भी खराब हो जाते हैं। अब मैं ये शोल्ड करके आपके सामने ये अभी शोल्ड करता हूँ इसको। ये आपको मैंने दिखाया, ये हिल रहा है। ये थोड़ा हल्का सा टांका लगाया हुआ था, वो लूज हो गया हुआ है। अब हम इसको शोल्ड करते हैं अच्छे तरीके से। मैंने काफी दफा अपनी वीडियो में कहा हुआ है कि जब आप किसी चीज को शोल्ड करते हैं तो उसको अच्छे तरीके से शोल्ड किया करें, लूज नहीं रहना चाहिए। ये अगली साइड से भी हम इसका कर देते हैं, इधर भी हल्का सा ही हुआ है। ये शोल्ड कर दिया मैंने। अब हम इसको चला के देखते हैं ये चलता है कि नहीं। मैं प्लग इसका लगाने लगा हूँ। ये देखिए, ये आपको, ये देखे मेरा हल, ये देखे मेरा हाथ, ये आपको नजर आ रहा होगा। मैं इसका वॉल्यूम, ये देखें, ये तेज हाई लो, वो पीछे से आप देख लें, ये बिल्कुल बरक काम कर रहा है। हम इसको बंद करके दिखा देता हूँ, ये बंद हो गया। ये कम ज्यादा लो भी काम भी कर रहा है वेरिएबल। हमारा फॉल्ट ये निकला ज्यादातर। हाँ, एक और फॉल्ट इसमें आ जाता है, ये देखें, ठीक है। ये देखें, ये हमारा काम करना शुरू हो गया है। हमारा फॉल्ट छोटा सा ही निकला है। ये देखें, ये टेम्परेचर फ्यूज लगा होता है, ये भी अक्सर खराब निकल आते हैं। क्या, ये भी अक्सर खराब हो जाते हैं, टेम्परेचर ज्यादा हाई वोल्टेज जाने से भी हो जाता है, लेकिन अक्सर इसका वॉल्यूम ही खराब होता है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको बंद कर लेना है। हमारा फॉल्ट ही छोटा सा निकला है, और कोई फॉल्ट निकलता तो आपको वो भी रिपेयर करके दिखाता। हम किट भी रिपेयर करते हैं इसकी। इसमें ये डायोड लगे हुए हैं 4007, ये भी हम जल जाते हैं अक्सर बिजली ज्यादा आने की वजह से, ये भी जल जाते हैं। BT 136 बहुत कम जलता है, लेकिन अगर जले तो हम चेंज कर देते हैं, लेकिन बहुत कम जलता है। बकाया वॉल्यूम इसका अक्सर किसी टाइम जल जाता है, इतना कोई अच्छी क्वालिटी का नहीं होता, लेकिन चल जाता है ये भी। अब मैं इसका करंट उतार लेता हूँ, 220 करंट उतार लिया। फॉल्ट छोटा सा निकला है। हम किट भी रिपेयर करते हैं इसकी, किट भी रिपेयर हो जाती है इसकी, कोई मुश्किल नहीं है। और इसका और वेरिएबल भी मिल जाता है। इसका मोटर के कार्बन भी इसके आपको बनाना से, किस टाइम मेरे पास और कोई आएगा तो वो मैं बता दूंगा आपको, कोई मुश्किल नहीं है, इजीली है। अब इसको हम बंद कर लेते हैं, ठीक है। आपने इसी तरह ही
इसको चेक करना है अपने घर में तो आप चेक कर सकते हैं। तार जली हो तो तार भी इसमें लगा सकते हैं। तार चेक करने का भी तरीकाकार मैंने आपको बता दिया है। ठीक हो गया। इसके बाद हम इसको बंद कर लेते हैं। ये वीडियो थी मेरी आज की। अब मैंने तो सोचा था ये और कोई फॉल्ट निकलेगा तो मैं आपको कोई ना कोई नई चीज सिखाने को, लेकिन फॉल्ट ये भी आपको सीखने को कुछ ना कुछ मिला होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक किया करें, शेयर किया करें। अब मैं इसको बंद कर रहा हूँ। इसी तरह ही आपने सेम बंद कर लेना है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें। आपने प्रॉपर तरीके से इसकी हर चीज अपनी अपनी जगह पे रख के इसको साइड पे कर लेना है और इसका ऊपर वाला कवर आपने लगा लेना। ठीक है, मल्टीमीटर नीचे गिर गया। ठीक है, आपने इसी तरह बंद कर लेना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक किया करें, शेयर किया करें। और जैसे जैसे मैं वीडियो बनाता जाता हूँ मैं अपने चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। जैसे जैसे मेरे पास कोई नए से नया फॉल्ट आता है या कोई चीज आती है। अब ये आज मेरे पास मसाजर आया था तो मैंने आपके सामने मैंने कहा अपने व्यूवर से भी शेयर कर लूं। और मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो भी मेरी वीडियो का इंतजार करते हैं। शुक्रिया, आप सबका प्यार है, बहुत प्यार मिलता है आप सबका। और मुझे एक भाई ने कहा था कि इस्त्री की वीडियो अपलोड करें, तो इस्त्री की वीडियो मेरे चैनल पे है एक आयरन, तो मैं उसकी भी इंशाल्लाह ताला यार भाई और भी कर दूंगा, आप नाराज ना हो। जैसे जैसे कोई मैं एक अपलोड की थी वो मैंने प्रॉपर उसके अंदर मैंने हर चीज बताई हुई है। हर चीज उसमें बताया हुआ कि आप कैसे कैसे चेंज कर सकते हैं। 35 मिनट की वीडियो है मेरी वो। इसी तरह आपने इसके 5 पेच लगा लेने हैं। इसको बंद करना है। फिर आपको मैं चला के दिखा देता हूँ, ये ना समझे कि मेरी कोशिश होती है कि आपको ज्यादा से ज्यादा बता सकूं, हर चीज को चेक करने का तरीकाकार आप घर में खुद कर सको। ये हमारी बंद हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक किया करो यार, लाइक पे कोई अर्ज नहीं है। ये देखें, ये 220 में मैं प्लग लगाने लगा हूँ और इसको ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ठीक है, ये देखें, ओके हो गया। अल्लाह हाफिज।